इस आदमी ने भाई साहब एक ध्यान आदमी को रखो। मार डाला, लेकिन लोगों को ठीक है लगता ना? है कि यह एक अच्छा आदमी है, यह शहर बुरे लोगों से भरा हुआ है। सबको लगता है कि यह महिला फर्श साफ कर रही है, लेकिन वह वास्तव में पेड़ों से सेब चुरा रही है। सबको लगता है कि यह आदमी प्रार्थना करने के लिए चर्च जाता है, लेकिन वह वास्तव में वहां जाकर शराब पीता है। फिर वह एक कैदी से मिलने जाता है, लेकिन वास्तव में वह उस पर थूक कर आता है और उसके लिए प्रार्थना करने का दिखावा करता है। कैदी ईमानदार लग रहा था, लेकिन वास्तव में वह भागने के लिए तैयार था। अमीर आदमी ने यह सब देखा, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। उसे केवल अपना सोना पसंद था। उसके कमरे में सुनहरी रोशनी। सड़क के दूसरी ओर के पहलवान आदमी ने उसने मुड़कर अपनी पत्नी से खाना परोसने के लिए कहा। पत्नी ने खाना परोसा और वह बाहर चली गई। जब पहलवान आदमी ने अपना पेट भर लिया तो वह सीढ़ी लेकर अमीर आदमी के घर पर चला गया। उसने अमीर आदमी को बाहर फेंक दिया और उसे मार डाला। चश्मा पहने एक आदमी वहां से गुजरा और क्या हुआ, यह देखने के लिए ऊपर चढ़ने की कोशिश की, लेकिन एक बूढ़ी औरत ने उसे देख लिया। उसने कहा कि वह एक लुटेरा है। पहलवान आदमी ने पैसे अपने